अस्सलाम वालेकुम जी, दिस इज़ साहिर अली बग्गा और ये मैं वीडियो बना रहा हूँ इंशाल्लाह 14 अगस्त को आज़ादी के मौके पे रेडिसन ब्लू इस्लामाबाद में मैं परफॉर्म करने आ रहा हूँ। आप सब ज़रूर आइएगा, इंशाल्लाह बहुत इन्जॉय करेंगे। वहाँ मिल के केक भी काटेंगे पाकिस्तान की खुशी में और बहुत खूबसूरत फायरवर्क्स भी होगा और आप सब लोगों के साथ बहुत सारा म्यूज़िक इन्जॉय करेंगे और अपना पाकिस्तान की आज़ादी का दिन बहुत जोश व खरोश के साथ इंशाल्लाह रेडिसन ब्लू में हम मनाएंगे इस्लामाबाद में। 14 अगस्त को बिल्कुल ना भूलिएगा। आप सबके साथ मुलाकात होगी। पाकिस्तान जिंदाबाद।